आज मैं आपको सुनाऊंगा स्पेस की आवाज कैसी होती है। लेकिन सबसे पहली बात, स्पेस में कोई आवाज ही नहीं होती, क्योंकि स्पेस में ज्यादातर वैक्यूम है और वैक्यूम में साउंड ट्रेवल्स नहीं करती। लेकिन फिर भी साइंटिस्ट थोड़ा जुगाड़ लगाकर स्पेस में दूसरे प्लैनेट्स के जरिए आवाज सुनने लायक बना सकते हैं। तो चलिए सुनते हैं स्पेस की आवाज। दोस्तों, इस तरह की मोर फैक्ट्स वीडियो देखने के लिए असद फैक्ट्स चैनल को करें सब्सक्राइब।